दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने हमारे साथ एंजॉय करा डल लेक श्रीनगर का लोकल साइट सीइंग वगैरह, तो डल लेक में कैसा स्टे था वो सब कुछ हमने आपको दिखाया अपने पुराने व्लॉग में। अब हम नए व्लॉग के साथ शुरू करते हैं और हम जा रहे हैं अपनी नई जगह पर, नए स्टे पर। तो चलिए चलते हैं और वहाँ का देखते हैं कि कैसा क्या है, रूम्स वगैरह कैसे हैं, वहाँ की सर्विस कैसी है। तो चलते हैं, लेट्स गो। तो गाइस अभी हम पहुंच गए हैं द आइवरी। द आइवरी एंड चलते हैं अंदर। लेट्स सी कैसा है। यहाँ पे एक ये छोटी सी शॉप है, कुछ लेना है किसी को या कुछ, तो उस पर्पज से ड्राई फ्रूट्स वगैरह। चलते हैं अंदर। यहाँ पे होगा चेक इन। ओह सो भैया ने वहाँ वेलकम किया है विद कावा, एंड कश्मीर का कावा बहुत फेमस और फेवरेट है सबका आई गेस। और ये है यहाँ का रूम, you all can see. And guys, this is how they welcome us, and it looks so beautiful ना। कैसा लगा है आपको? VIP थोड़ी VIP फीलिंग आई? Yes, yes. Guys देखो आप लोगों के नाम लिखे हुए हैं यहाँ पे। See, say thanks to भैया। लाइट चली गई। टीशा, say thanks to भैया। Thank you भैया। हाँ, they welcoming us with your name. Take a snap, okay? Yeah. वो हमारी यार एंड गाइस अब हम करने जा रहे हैं डिनर। बाकी सब लेट करेंगे। तो ये डाइनिंग हॉल। So pretty. So now let's just take it out कि क्या क्या है डिनर में। Okay, so now I'll show you the dinner. जो हमारा डिनर है, सारी प्लेटिंग्स वगैरह, और इसमें है सूप विद पुलाव, दाल, and it's कढ़ाई पनीर, पालक पनीर सॉरी। और ये क्या है स्वीट डिश में? स्वीट क्या है? फिरनी। ओके, इट्स फिरनी। इसे खा के ये तो नहीं बोलेंगे फिरनी? इट्स नॉन वेज चिकन। ओके, सो नाउ लेट्स ट्राई इट आउट। हम इसको ट्राई करेंगे। अभी भैया ने हमें खाना खिलाया, बहुत बढ़िया था, थैंक यू भैया। और अब हम लोग जा रहे हैं बॉनफायर के लिए। तो चलते हैं बॉनफायर की साइड और दिखाते हैं आपको वहाँ का माहौल कैसा है। तो चलते हैं आगे और आपको दिखाती हूँ, व्यू भी दिखाऊंगी मैं जो यहाँ का है, बहुत सुंदर है। तो जय भैया बैठे। हाय जय भैया, हेलो। और इधर हुक्कर लगा हुआ है फुल वाइब में। और इधर से आप देख सकते हो ये हमारा स्टे है जहाँ पे हम रुक रहे हैं। Guys, so now I'm all set for the bonfire night. तो अभी हम जा रहे हैं bonfire night पे। सारे फ्रेंड्स वेट कर रहे हैं। मैं गई थी चेंज करने, डिनर उस साइड है। एंड हम जा रहे हैं bonfire में। आजो गाइस। एंड the cuties है। हेलो गाइस, बिल्कुल। अभी ये मैंने अपनी आंखों पे लिखा है। अभी धीरे धीरे मेरी बातें कम होने लगी है। अभी धीरे धीरे मेरी बातें कम होने लगी है। तभी तो मेरी ये आंखें इतनी नम होने लगी। So bonfire हो चुकी है, now it's time to sleep। और अब हम लोग Hi guys, गर्ल गैंग चली सोने। सुसु करने।
सोने भी। तो मिलते हैं आपसे कल, और इसी के साथ हमारा ये व्लॉग यहीं एंड होता है। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू हर चैनल गाइस, शी इज डूइंग अमेजिंग। और ढेर सारा प्यार देना। यस, बाय बाय बाय।